Praise the name of the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lord, we bless you, Lord. Lord, we glorify your name. Hallelujah. Magnify you, Jesus. Bless you, Lord. Bless your holy name. Lord, we bless your holy name. Bless your holy name, Jesus of Nazareth. Hallelujah. Bless you, Jesus. Glorify you. Thank you, Lord. Thank you, King of Glory. Blessed be your name, blessed be your name, blessed be your name, Lord. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory, glory to the Lamb of God. Glory, glory to the Lamb of God. Glory to the Lamb of God. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Glorify your name, Lord. Hallelujah. तेरी ही सच्चाई दी करांगा मैं पैरवी तेरी ही सच्चाई दी करांगा मैं पैरवी मेरा दिल एक पासे कर ता मैं रखा तेरा डर मेरा दिल एक पासे कर ता मैं रखा तेरा डर ए खुदा ए खुदा ऐ खुदा ऐ खुदा ऐ खुदा हालेलुया हम तेरा धन्यवाद करते हैं तेरी हमद करते हैं खुदावन तेरे नाम की सिफत बुलंद करते हैं हालेलुया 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 हाले रे बना है तेले एक ये देने बला है राजा का तला हालेलुया धन्यवाद खुदावंद हम तेरे नाम की महिमा करते हैं तेरे नाम की स्तुति करते हैं स्वर्गीय पिता तेरे नाम को हम ऊंचा करते हैं सभी मिलके प्रभु आज का दिन प्रभु जी उपवास के साथ तेरे हजूर में आने के लिए तू हमारी खुदावंद सहायता किया हम तेरा धन्यवाद करते हैं लॉर्ड देयर इज़ नो प्रिविलेज ग्रेटर देन दिस that we are given access to come before you. Lord, for me, this is the greatest honor that I address you as my daddy. I could have never received any greater prerogative or more distinct privilege than this, that I can call you daddy. The one who stretches the sky is like a scroll
and decorates it with shimmering stars and glorious moon on the 14th day when it is in its zenith. Lord, and the raging water of the seas, you tame them, you quell them. Massive stallion, the horses, as they sprint through the swift air. Lush green meadows, beautiful flies that fly in the air, and glorious birds that chirp in the trees. Lofty cedars, great, magnificent, millions of varieties of trees that you made, supple plant and trees, shrubs and bushes that you created. Lord, the flowers that sit on the top of them, beautiful daisies, Lord, tulips and roses, hallelujah, and lily of the valley, hallelujah, and rose of Sharon. You are the creator. They are your handiwork. They are your signature, O Lord. Hallelujah. The gigantic mountains speak of your grandeur, Lord. Hallelujah. The blue water in the oceans talks about your majesty and your profundity, O Lord God. What is a man that you should be mindful of him? The son of soil, the speck of dust. But Lord, thank you for your cherished desire to crown mortal human being like me and us with crown of glory. Hallelujah. Thank you. Thank you that you crown us with the crown of glory. Bless you, Lord. We bless you. Lord, the marine life is breathtaking. Millions of species of glorious fish that swim across. I did see the splendor in the ocean, the beluga whale. Oh Lord, such a mesmerizing beauty that you created. Just the birds, Lord, I've been to the bird sanctuary in the Caribbean island, in the Latin Americas, in the United States, in the European continent, up on the hills, the mountain of Alps. The beauty that you made your servant see is mind-blowing, Lord. What a great creator you are. The sights in New Zealand are, they just steal your heart away. You created every beautiful thing. You are a great, beautiful creator. We bow the knees of our heart in your presence. So much you put at our disposal, Lord. So much you put at our disposal. So much you gave us, Lord, we did not deserve anything. But Lord, thank you that you made us deserving because of the blood of Jesus. Father, we thank you for the blood of the Lamb. It's all because of the blood. And Lord, you gave us the glorious blood of Jesus, which cannot be compared with the beauty of the universe. Absolutely, this nature, this creation is, it pales in comparison with the glory of the blood of Jesus of Nazareth. Thank you, Lord. Thank you, the splendor that is in the blood, the hope of human race that is in the blood, the redemption, the salvation, the propitiation, the atonement, the healing, Lord, the healing, the restoration of all things that is in the blood of the Lamb, the reconciliation that is in the blood of the Lamb. We give glory to the blood. Hallelujah. Yeshu ke lahu ko hum uncha karte hain. Hallelujah. यीशु के लहू की महिमा गाते हैं, महिमा गाते हैं, महिमा गाते हैं, महिमा गाते हैं. यीशु मसीह तेरे लहू की महिमा गाते हैं, महिमा गाते हैं. हालेलुया, हालेलुया, तेरे लहू की जय हो. यीशु मसीह तेरे पवित्र लहू की जय हो. सब अपनी आंखें बंद करें, अपना मुंह खोलें, अपने हाथ उठाएं. इफ़ इट इज़ पॉसिबल, इफ़ यू आर इन दैट काइंड ऑफ सराउंडिंग वेयर यू कैन बेंड योर नीज, लिफ्ट अप योर हैंड्स, प्लीज़ डू दैट. अगर आप ऐसा कर सकते हैं, आंखें बंद करके, हाथ उठा के, मुंह खोल के, केवल हम यीशु मसीह के लहू की जय जयकार करें. यीशु मसीह आपके लहू की जय हो. यीशु मसीह आपके पवित्र और जलाली खून की जय हो. यीशु मसीह आपके पवित्र जलाली और अद्भुत लहू की जय हो.
पवित्र जलाली और अद्भुत खून की जय, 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 पवित्र जलाली और अद्भुत खून की जय। यीशु मसीह, हम तेरे लहू की जय जयकार करते हैं। लॉर्ड, वी गिव ग्लोरी टू द ब्लड ऑफ द लैम, वी एस्क्राइब ऑल स्ट्रेंथ, लॉर्ड वी एस्क्राइब ऑल मैजेस्टी टू द ब्लड ऑफ द लैम, टू द ब्लड, विदाउट द ब्लड ऑफ यहोशा हमशिया आई डो नॉट इवन एग्जिस्ट, लॉर्ड विदाउट योर ब्लड आई हैव नो एग्जिस्टेंस, विदाउट योर ब्लड लॉर्ड आई एम नथिंग, सो लॉर्ड आई एवरीथिंग ऑफ माई लाइफ, my soul, spirit, body, and everything that I am, that everything that I am composed of, and all that I have, and I possess, Lord, everything latches unto the blood of the Lamb. I cling to the blood. मैं खून के संग चिपकता हूँ, खून के सोते के संग चिपकता हूँ, खून के सोते वो मेरा जीवन है, खून का सोता, बहता खून का सोता, हालेलुया, बहते खून की धारा, बहते खून की धारा, बहते खून की धारा, तेरे बहते खून की धारा, तेरे बहते खून की धारा, यीशु मसीह, तेरे बहते खून की धारा के लिए धन्यवाद, तेरे बहते खून की धारा, तेरे बहते लहू की धारा, तेरे बहते लहू की धारा, तेरे बहते लहू की धारा, तेरे बहते जीवित लहू की धारा, तेरे बहते जीवित लहू की धारा, प्रभु तेरे लहू के कुंड के पास, तेरे लहू के सोते के पास आते हैं, प्रभु जितने लोग इस समय ऑनलाइन है, मैं इन सबको तेरे लहू के सोते के पास लाता हूँ, तेरे खून की उपमा गाते हैं, केवल की जय, तेरे लहू की, सब बोलें, यीशु मसीह तेरे पवित्र लहू की जय, यीशु मसीह तेरे पवित्र लहू की जय, यीशु मसीह तेरे पवित्र लहू की जय, यीशु मसीह तेरे लहू की जय जयकार, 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 सब अपना मुंह खोलें, यीशु मसीह के लहू की जय जयकार करें, अपने अपनी आंखें बंद करें अगर पॉसिबल है, आप इमेजिन करें आप यीशु मसीह के लहू के सोते के पास बैठे हो, आपके ऊपर लहू की धारा बह रही है, अपनी देह को, अपनी रूह को, अपनी जान को धोइए उस लहू से, यीशु मसीह तेरे लहू की बहती धारा में मैं अपना जीवन धोता हूँ, मेरे जीवन में बहुत कमियां हैं यीशु मसीह, मेरे जीवन में बारीक बारीक बहुत सी कमियां हैं जो मैं नहीं जानता, प्रभु मनुष्य तो अहंकारी है, स्वभाव से घमंडी है, दिखावे करने वाला है, मैं कोई अछूता नहीं हूं प्रभु, मैं भी उसी ह्यूमन रेस से हूं, मैं तेरे चरणों के साए के नीचे अपने जीवन को गिराता हूँ खुदावन, उस धारे के नीचे आता हूँ जो मुझे सिद्ध करता है, उस धारे के नीचे आता हूँ जो मुझे शुद्ध करता है, जो तेरे लहू का धारा है, जो तेरे लहू का सोता है, खुदावंद मेरी अपनी कोई खूबी, मेरी आस नहीं है, मेरी उम्मीद नहीं है, मेरी आस और मेरी उम्मीद तू है खुदावंद, मेरी आस और मेरी उम्मीद तू है जिंदा खुदावंद, और तेरा जलाली लहू, मैं तेरे ही जलाली लहू को पुकारता हूँ, तेरे पवित्र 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 लहू को पुकारता हूँ, तेरे लहू की चादर में अपने आप को लपेटता हूं, यीशु मसीह के लहू के नीचे आए, दिल की मैली चादर को तुम धो लेना, दिल की मैली चादर को तुम धो लेना, यीशु के लहू के सोते के नीचे हो लेना, सूली के सायों के नीचे हो लेना, दिल की मैली चादर को तुम धो लेना, अहले हवस जब घेर ले तुमको ऐसरोश, सुबह सवेरे संग मसीह के हो लेना,
सुबह हो सवेरे संग मसीह के हो लेना, यीशु की सूली के नीचे रो लेना। हालेलुया, यीशु मसीह तेरे लहू के धारे के नीचे मैं एक एक जन को लेकर आता हूँ। अमन कुमार, अमनदीप, साबी, सुरजीत और इसके घराने को तेरे लहू के चश्मे के पास लाता हूँ। अमनदीप इसके घराने को, जसवीर सिंह, सुरिंदर इनकी पत्नी को, खुदावंद पूरे घराने को तेरे लहू के साए के नीचे लाता हूँ। हरदीप सिंह को, इनके घराने को तेरे लहू के साए के नीचे लाता हूँ। खुदावंद मैं सारा सारा को जो मुंबई में रहते हैं, उनके पति को, उनके बच्चों को, घराने को तेरे लहू के साए के, लहू के कुंड के पास लाता हूँ। अनीता रानी को, इनके घराने को तेरे लहू के कुंड के पास लाता हूँ। मनीषा सिंगी को, इनके घराने को तेरे खून के चश्मे के पास लाता हूँ। इनकी रूहों को बांधता हूँ यीशु मसीह के लहू से। मीनू सूद को, इनके घराने को तेरे लहू के साए के नीचे लाता हूँ। खुदावंद तेरे खून के, हालेलुया, तेरे खून की चादर में लपेटिए खुदावंद अपने लोगों को, लहू की चादर में। खुदावंद कृपा कीजिए मीनू सूद और इनके घराने पे, रितिका सूद पे कृपा करें। खुदावंद तेरे खून के सोते के पास लेके आता हूँ रितिका के जीवन को। मंजीत मसीह को, इनके जीवन को तेरे खून के सोते के पास लाता हूँ। अमरजीत कौर को, इनके घराने को तेरे खून के साए के नीचे लेकर आता हूँ खुदावंद। हालेलुया, खुदावंद अपनी दया कर तेरे लोगों के ऊपर। जसवंत सिंह के ऊपर तेरे खून के सायों को खोलता हूँ, तेरे लहू की हजूरी को, अपने लहू की हजूरी से बांध खुदावंद। तेरे बेटे को, चंद्र मोहन को, इनके घराने को तेरे खून के सोते के पास लाता हूँ खुदावंद। तेरे लहू के चश्मे, कलवरी से बहते लहू के चश्मे आज भी जिंदा हैं। कलवरी से बहते लहू के चश्मे आज भी पुर फजल हैं, पुर मसा हैं, पुर बफा हैं, कुदरत से भरे हैं, कुवत से भरे हैं। लहू के साए के नीचे मैं अपनी बीवी को, बच्चों को, अपनी माता को, अपने दोनों भाइयों के घरानों को भी लाता हूँ खुदावंद। आज मैं उपवास में प्रार्थना करता हूँ दुनिया के अलग अलग देशों में खुदावंद, जितने लोग तूने अपने दास के संग जोड़े हैं, ऑस्ट्रेलिया में, न्यूजीलैंड में, फीजी में, किरेबाटी में और आइलैंड्स के अंदर खुदावंद, इन जापान, इन चाइना, ताइवान, इन द फिलीपींस लॉर्ड, लॉर्ड एंड सम फ्रेंड्स इन सिंगापुर एंड मलेशिया, लॉर्ड आई ब्रिंग देम बिफोर यू, इन भूटान लॉर्ड वेयर यू टुक मी, इन कैम्बोडिया लॉर्ड आई प्रे फॉर देम इन द नेम ऑफ जीसस, हालेलुया। आई प्रे फॉर पीपल इन बर्मा लॉर्ड वेयर यू टुक मी फॉर मिनिस्ट्री, आई ब्लेस देम एंड कवर देम अंडर द ब्लड, इन बांग्लादेश वेयर यू यूज मी, आई कवर देम अंडर द ब्लड द लैम, एंड पीपल हुम आई एम कनेक्टेड इन पाकिस्तान, I pray for them, Lord, in the name of Yahusha HaMashiach. In Sri Lanka, खुदावंद उन सब लोगों को जहाँ तू मुझे मिनिस्ट्री के लिए लेके गया तेरे लहू में छिपा। इन चाइना खुदावंद उन सबको तेरे लहू में मैं छिपाता हूँ। रशिया में खुदावंद जहाँ तू मुझे लेके गया, यूक्रेन में और जितने खुदावंद छोटे छोटे कंट्रीज हैं, कजाकिस्तान, तजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, सबको खुदावंद तेरे खून के साए के नीचे लेकर आता हूँ। खुदा मैं यूरोप के लिए जिन जिन कंट्रीज़ में तू मुझे लेके गया उन सब में खुदावंद, हॉलैंड में, नेदरलैंड में, जर्मनी में, फ्रांस में, इटली में, स्पेन, पोर्चुगल, ब्रसल्स, पोलैंड, आयरलैंड, स्कॉटलैंड, खुदावंद और कई कंट्रीज़, उन सबको जहाँ जहाँ तू मुझे लेके गया, लोगों को जोड़ा, उन सबको तेरे लहू के साए के नीचे लाता हूँ। ब्रिटेन में खुदावंद ब्रिटेन के तमाम लोगों को तेरे लहू के साए के नीचे लाता हूँ। पार्टनर्स को खुदावंद, यूनाइटेड स्टेट्स में बहुत सारे लोगों को तूने जोड़ा, पूरे यूएस में तूने मुझे ट्रैवल कराया। मैं खुदावंद वो सारे द्वार खोले जाएं खुदावंद, मेरे बाप इब्राहिम के खोले गए सब खुदावंद वो वेल खोल दिए जाएं यीशु मसीह के नाम में। रहबोथ में लेके जा अपने दास को, इन अ बिगर एंड अ वाइडर प्लेस लॉर्ड, टेक योर सर्वेंट टू रहबोथ, a bigger and a wider place. In Canada, Lord, you use me in Canada. Many, many places, many, many cities, Lord, I pray for all of them. I bless them in the name of Yahusha. And Lord, in Mexico, in Latin American nations, I cover them all under the blood. Lord, you took me to Africa, different African nations, I bless, Lord. I pray, Lord, those
वेल विल बी डग अप अगेन विच माई फादर इब्राहिम, हालेलुया, डग अप, हालेलुया, एंड साउथ अफ्रीका वेयर यू टुक मी, आई प्रे फॉर ऑल दीज नेशंस खुदावन, जितने लोग जुड़े खुदावन, जिन जिन लोगों ने प्रार्थनाएं की हैं, सपोर्ट किया तेरे काम को, खास करके खुदावन करेबियन आइलैंड जहाँ पे मेरा बेटा भी पैदा हुआ, मैं खुदावन ट्रिनिडाद एंड टोबैगो को तेरे लहू के साए के नीचे लाता हूँ, सारे कुएं मेरे बाप इब्राहिम के खोले खुदावन, पूरा करेबियन आइलैंड को और छोटे छोटे जितने आइलैंड हैं सबको तेरे हाथ में देता हूँ, हालेलुया, फार ईस्टर्न कंट्रीज़ को तेरे हाथ में देता हूँ, इंडिया को, इंडिया नॉर्थ से साउथ तक, ईस्ट से वेस्ट तक खुदावन, हिंदुस्तान के नियरली हाफ मिलियन विलेजेस तेरे लिए खुले खुदावन, तेरा ऐसा अद्भुत मूव आए इंडिया में खुदावन, तेरे नाम की बिदारी आए, तुझे जलाल देते हैं खुदावन, तू लोगों को खड़ा कर खुदावन, तू मुझे दिखा रहा है तू हज़ारों बल्कि लाखों सेवक तैयार करने जा रहा है, और खुदावन तू मुझे उसी तरफ लेके जा रहा है कि सेवकों को जो तेरी आत्मा से भरे हों, तेरी बुद्धि से, स्वर्गीय बुद्धि से, विजडम अंडरस्टैंडिंग से, तेरे ज्ञान से भरे हों और तेरे डर के रूह में चलने वाले हों, तुझसे डर के तेरी सेवा करने वाले हों, ऐसे सेवकों को तू खड़ा करने जा रहा है खुदावन, मैं तेरा धन्यवाद करता हूँ, तू खुदावन जो ऑनलाइन बाइबल स्कूल है इसके लिए रास्ते खोल दे खुदावन, खुदावन मेंटोरिंग, टीचिंग, कोचिंग, तेरे लोगों को मेंटोरिंग, टीचिंग, कोचिंग खुदावन, तेरे कलाम की गहराइयां सिखाने के लिए, इक्विप करने के लिए, ट्रेन करने के लिए, मेंटोर करने के लिए खुदावन, तेरे कामों में तैयार करने के लिए तेरी देह को और मसीह के कद तक, पूरी डील डॉल तक तेरे लोगों को पहुंचाने के लिए खुदावन, वो मुझे सारे रिसोर्सेज दीजिए खुदावन, इंफ्रास्ट्रक्चर दीजिए खुदावन, डोर खोलिए और कंट्रीज़ के, नए डोर खोलिए खुदावन जी, खोलिए पवित्र आत्मा के द्वारा, मैं राष्ट्रों को मांगता हूँ, कौमों को मांगता हूँ, ज़मीन के सारे मुल्कों को, सारी कौमों को मांगता हूँ, यीशु मसीह के लिए, यीशु मसीह के लिए जो आपके दाहिने हाथ बैठा राजाओं का राजा, उसके लिए मांगता हूँ ज़मीन की कौमों को, जब ज़मीन की कौमें निजात पाती हैं, यीशु मसीह को उसके अपने सलीबी दुखों का रिवॉर्ड मिलता है खुदावंद, जगह जगह तेरे नाम के, हालेलुया, तेरे नाम के खुदावंद साइन पोस्ट खड़े करने के लिए, बिलबोर्ड लगाने के लिए, तेरी किंगडम को एस्टैब्लिश करने के लिए रास्ते खोल खुदावंद, और नए रास्ते खोल, तेरा धन्यवाद खुदावंद, ये जितने लोग तेरे कलाम को सुनते हैं तेरे दास के द्वारा, ये सारे सेवक बने, ये ऑर्डनरी विश्वासी ना रहे, इतना गहरा इन्हें लेके जा कि इनके द्वारा खुदावन रूहें बचें, इनमें से ये लोग खुदावन और सेवकों को तैयार कर दें जो तेरा काम करने वाले हों, हालेलुया, खुदावन हमें गहराई में लेके चल, तेरे नाम की हम महिमा करते हैं खुदावन, ये दिन तेरी उपासना में, तेरी आराधना में, तेरे वचन मनन में बीते खुदावन, यीशु मसीह तेरे जलाली नाम में, आमीन, हालेलुया, और हम वचन मनन करेंगे परमेश्वर की इच्छा, द विल ऑफ गॉड जिसे हम कहते हैं, परमेश्वर की विल की डिमेंशंस देखेंगे कलाम में से, डिफरेंट डिमेंशंस ऑफ द विल ऑफ गॉड, परमेश्वर की मर्जी की क्या क्या डिमेंशंस हैं, हम कलाम खोल के अध्ययन करेंगे, और उसके बाद फिर 2 o'clock हम प्रार्थना करेंगे, फिर हम उसके बाद आधा घंटा फिर प्रार्थना करेंगे, फिर 6 o'clock होली कम्युनियन लेंगे, और दूसरों को प्लीज़ हेड्स अप दे दीजिए, दूसरे लोग भी जुड़ जाएं संग में, वचन सीखेंगे और प्रार्थना करेंगे, और इसी प्रार्थना में आप अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट भेज दीजिएगा, हालेलुया, जब मैं ऑनलाइन हूँगा तभी दीजिएगा, प्रभु आप सबको आशीष दे, हम प्रभु के लिए कुछ अद्भुत काम करने जा रहे हैं, मैं कुछ मीटिंग्स के लिए निकलूँगा और फिर मैं दिल्ली जाऊँगा, 5-6 दिन के लिए दिल्ली में रहूँगा, फिर उसके बाद लौट के हम कुछ काम कर रहे हैं, विधवाओं के लिए, अनाथों के लिए, गरीब लोगों के लिए खाने पीने का, और सर्दी आने वाली है, कुछ क्विल्ट और ब्लैंकेट खरीद के लोगों को देंगे हम, और बच्चों के लिए शूज़ और वॉर्म क्लोथ्स, ऐसी चीज़ें, और कुछ मीटिंगें करेंगे, 1-2 मीटिंग्स सेमिनार टाइप पास, जैसे हमने ये मीटिंग किया तो यहाँ पे हम चिकन बना के ले गए सब पास्टर्स के लिए, संगत के लिए, बड़ा एक भर के वैसल, और
फिर एक हमारे पास्टर जी वो दाल बना के लेके, दाल मखनी टाइप, और 250-300 रोटियां लेके बना के। एक और फैमिली, बड़ी प्यारी फैमिली, सिस्टर अमनदीप कौर, वो जाट फैमिली से प्रभु में आए हैं, तो वो भी एक सब्जी बना के ले गए और बढ़िया रोटियां बना के 100-150 ले गए और चावल ले गए। तो ऐसे हमने सब लोगों ने मिलके, 250-300 लोगों ने कल खाना खाया। तो मैं ऐसे करता रहा, मैं अपनी गाड़ी में खाना बना लेता था, चिकन 150-200 पास्टर के लिए गाड़ी लोड करता था, ले जाता था, मीटिंग करते थे, खाना खिला के आ जाते थे। तो ये भी एक मिनिस्ट्री है, लोगों की लाइफ में हम सो करते हैं। मैं खुद बनाता था अपने हाथ से। तो अगर आप कोई बीज बोना चाहें, एक नवंबर मंथ में, अभी एक 23rd से 27 मैं दिल्ली में हूँ, उसके बाद एक बैप्टिज़म सर्विस करेंगे, उसमें भी कुछ लोगों को हम खाना खिलाएंगे 27-28 को। तो आपके दिल में कुछ हो ऐसा तो आप प्लीज़ कंट्रीब्यूट कीजिएगा, ज़रूर कीजिएगा। कुछ भी आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, जो खुदावंद आपको कैफियत देता है, कुव्वत देता है, करने की ग्रेस देता है। बिना ग्रेस के कोई कुछ नहीं कर सकता। बहुत सारे लोगों के पास बहुत सा पैसा है, पर वो पैसा उनका किसी काम नहीं आएगा, क्योंकि उनके पास खर्चने की अनुग्रह नहीं है। तो दिल्ली में 5-7 दिन की मीटिंग्स है, उसके बाद मैं लौटूंगा फिर, और बैप्टिज्म सर्विस करेंगे, फिर एक प्रभु भोज और खाना करेंगे, उसके बाद कुछ झुग्गी झोपड़ी के लोगों के बीच में मैं ट्रैवल करूंगा और उन्हें खाना खिलाएंगे, और पास्टर्स मीटिंग करेंगे, और विडोज़, ऑर्फन्स और गरीब लोगों के लिए हम ब्लैंकेट, क्विल्ट, गम, कपड़े, कई चीज़ें आने वाले टाइम में बांटेंगे। और सुसमाचार, सर्वोपरि है कलाम, परमेश्वर का राज्य। तो ये छोटे छोटे काम हम करते हैं प्रभु के लिए, ये कोई पब्लिसिटी के लिए नहीं, कोई अडंबर दिखावे के लिए नहीं, कोई मार्केटिंग करने के लिए नहीं। एक बड़ी सादगी की रूह में, सिंपलिसिटी में ये काम प्रभु के लिए करते हैं, ताकि प्रभु को ग्रहण हो। कई बार लोग बहुत बड़ा पराफर्नेलिया लेके चलते हैं, बहुत बड़ा शो करते हैं और चैरिटी करते हैं, शो करके दिखाने के लिए। उन लोगों के एजेंडाज कई अलग होते हैं, मोटिवेशन। हम ऐसा कोई काम नहीं करेंगे, हम वही काम करेंगे जो परमेश्वर की आत्मा को भाए और जो परमेश्वर की मर्जी हो। परमेश्वर आपको मालूम क्या कहते हैं? परमेश्वर कहते हैं, डर मत छोटे झुंड। बहुत सारे पास्टर तो ये ब्रैग करते हैं ना कि हम लाखों की भीड़ होती है जी, हजारों की। परमेश्वर ऐसे घमंड, ब्रैगिंग को कुछ नहीं समझता, कूड़ा समझता है परमेश्वर। परमेश्वर बल्कि ये कहता है, फियर नॉट अ लिटिल फ्लॉक फॉर इट प्लीज्ड द फादर दैट ही मे गिव यू द किंगडम। गॉड हैज़ गिवन द कीज टू द किंगडम, इनफैक्ट एन ऑथोराइजेशन टू मूव हिज किंगडम इन टू द हैंड्स ऑफ अ लिटिल फ्लॉक। ही इज गॉड ऑफ द हम्बल पीपल, ही इज गॉड ऑफ द पीपल हु हाइड देमसेल्व्स, हु शाई अवे। ही इज नॉट गॉड ऑफ देम हु आर वेरी यू नो स्किलफुल मास्टर्स इन परेडिंग देमसेल्व्स एंड शो केसिंग एंड शोइंग देयर टैलेंट एंड यू नो मार्केटिंग देयर टैलेंट्स एंड करिश्मा दैट गॉड गेव देम, बट ही इज विद द सिंपल हार्टेड पीपल। हालेलुया। तो ऐसा ही काम हमने करना जो प्रभु को भाए। हालेलुया। थैंक यू लॉर्ड, वी प्रेज योर होली नेम जीसस, वी प्रेज योर होली एंड ब्लेसड नेम। हालेलुया। प्रेज योर होली एंड ब्लेसड नेम, प्रेज योर होली एंड ब्लेसड नेम लॉर्ड, वी प्रेज योर होली एंड ब्लेसड नेम। हालेलुया। हालेलुया। थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड जीसस। धन्यवाद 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 हो, धन्यवाद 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 हो। हालेलुया। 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 थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, वी ब्लेस यू लॉर्ड। टीच अस योर विल, टीच अस टू डू योर विल ऑलवेज, टीच अस टू लिव इन योर विल लॉर्ड। तेरी मर्जी की खुदावंद गहरी बातें हमें सिखा, तेरी मर्जी में जीना और तेरी मर्जी को अपने जीवन में पूरा करना खुदावंद तू हमें सिखा। तेरे जलाली खून को हम पुकारते हैं, तेरे जिंदा खून को पुकारते हैं, जिंदा और जलाली खून को। एक्सक्यूज़ मी। हालेलुया। खुदावंद तेरे जिंदा और जलाली खून को पुकारते हैं।
तेरे जिंदा और जलाली खून को हम पुकारते हैं खुदावंद। हालेलुया, टीच अस योर विल, तेरी मर्जी खुदावंद, तेरी इच्छा, तेरी मर्जी के रहस्य, तेरी मर्जी के भेद, तेरी इच्छा को पूरा करना, तेरी इच्छा में जीना खुदावंद। जैसे यीशु मसीह स्वर्गीय पिता आपकी इच्छा में जिया, वैसे हम भी आपकी इच्छा में जीने पाएं खुदावंद। ऐसी कृपा करें हमारे जीवन पे। हालेलुया, हम आपके नाम की महिमा करते हैं, आपके जलाली नाम की स्तुति गाते हैं, आपके जलाली नाम की हम महिमा करते हैं स्वर्गीय पिता। हालेलुया। हम लोग परमेश्वर की इच्छा, द विल ऑफ गॉड, व्हाट इज द विल ऑफ गॉड, परमेश्वर की इच्छा, परमेश्वर की इच्छा की डिमेंशंस आज वो हम समझेंगे। प्रभु यीशु मसीह ने अपने शिष्यों को जब प्रार्थना करनी सिखाई तो यीशु मसीह कहते हैं मत्ती रचित सुसमाचार 6:9 में क्या कहते हैं खुदावंद यीशु मसीह, यीशु मसीह कहते हैं आफ्टर दिस मैनर देयर फॉर प्रे ई आवर फादर विच आर्ट इन हेवन, हैलोड बी दाई नेम, दाई किंगडम कम, दाई विल बी डन इन अर्थ एज इट इज इन हेवन। हेवन में 100% पिता की इच्छा पूरी होती है, हेवन में पिता का राज्य है, संपूर्ण सर्वांग राज्य। द विल ऑफ द फादर इज अकॉम्प्लिश्ड इन हेवन एट ऑल टाइम्स। इन हेवन ए क्रीचर दैट गॉड क्रिएटेड हुज नेम वॉज लूसिफर हुम गॉड एंडाउड विद सो मेनी ट्रेमेंडस ब्लेसिंग्स व्हेन ही wanted to stir up a rebellion against God and go against the will of the Almighty, God kicked him out of the glorious presence and threw him down. परमेश्वर की मर्जी के विरुद्ध में रिबेलियन सबसे पहले लूसीफर ने किया, लेकिन परमेश्वर ने लूसीफर को स्वर्ग से गिरा दिया। हालेलुया। तो स्वर्ग में परमेश्वर की मर्जी पूरी होती है। मत्ती 6:9-10 पढ़ लीजिए। यीशु मसीह ने यह सिखाया कि हमें यह प्रार्थना करनी है अपने जीवन में प्रतिदिन। प्रार्थना का एक एलिमेंट ये होना चाहिए कि पिता तेरी मर्जी पूरी हो इस पृथ्वी पे। ये पृथ्वी दुष्ट शैतान के हाथ में पड़ी हुई है। दूसरा कुरिन्थियों 4:4, गॉड सेटन इज द गॉड विद स्मॉल जी, ही इज द गॉड ऑफ दिस वर्ल्ड, इस दुनिया के सिस्टम का ईश्वर है शैतान। और यूहन्ना अपनी पत्री में लिखता है सारा संसार उस दुष्ट के वश में पड़ा हुआ है। हालेलुया। उसने लोगों की आंखों को अंधेरा किया, अंदरूनी आंखों को, ताकि मसीह की ज्योति उन पे चमके ना और वो यीशु मसीह जो यहोवा परमेश्वर का जलाली स्वरूप है उसे देखने ना पाए। ये शैतान की चाल है और वो इग्नोरेंस से, अंधकार से लोगों के दिलों में राज करता है, लोगों को परमेश्वर की सच्ची ज्योति से दूर रखता है। तो यीशु मसीह ने प्रार्थना में सिखाया कि जब हम प्रार्थना करें तो सर्वोच्च बात प्रार्थना में क्या है, सबसे उत्तम बात, सबसे ऊपर प्रार्थना का एलिमेंट है आ फादर विच आर्ट इन हेवन हैलोड बी योर नेम, आपने पिता के नाम को पवित्र रखना है, स्वर्गीय पिता का नाम पवित्र रहे आपके जीवन में। सबसे पहली आपके जीवन की, सबसे पहली आपके जीवन की बात, प्राथमिकता, प्रायोरिटी, सबसे उत्तम प्रायोरिटी आपके जीवन की क्या है, कि पिता का नाम आपके जीवन में पवित्र रहे। आप पिता के नाम को वेन में, व्यर्थ में मत लें। पिता का नाम आपके जीवन में चमके, पिता का नाम आपके जीवन में महिमा पाए। हैलोड बी योर नेम, स्वर्गीय पिता का नाम सेट अपार्ट हो।
पवित्र ठहरे आपके जीवन में, सबसे पहला एलिमेंट ये है। दूसरा प्रार्थना का एलिमेंट क्या है? हे पिता, तेरी इच्छा जैसे स्वर्ग में पूरी होती है वैसे पृथ्वी पे हो। परमेश्वर पृथ्वी को अपनी कॉलोनी बनाना चाहते हैं, शैतान के रिबेलियन से, बगावत से सारी सृष्टि बेडोल और सुनसान हो गई। तुहु तुहु वुहु, तुहु हा वुहु हो गई, बेडोल और सुनसान। तो परमेश्वर यीशु मसीह के लहू के द्वारा सब कुछ रेस्टोर कर रहे हैं। यीशु मसीह पृथ्वी को, ब्रह्मांड को, सृष्टि को छुटकारा देने आया है। रोमियो की पत्री में प्रेरित पौलुस बताता है ये सृष्टि पाप के डंक के कारण कराह रही है, रो रही है। पेड़ पौधे रोते हैं, समुद्रों के पानी रोते हैं, धरती रोती है, पवन हवा रोती है, पहाड़ नदियां नाले परमेश्वर के आगे रोते हैं, जानवर दरिंदे जलचर परिंदे सब परमेश्वर के आगे रोते हैं। पाप का प्रभाव पूरी सृष्टि पे पड़ रहा है, बहुत गहरा। तो परमेश्वर सृष्टि को मुकम्मल रीति से बेल आउट करना चाहते हैं, और बेल आउट करने के लिए कलवरी के पहाड़ पे एक क्रूस को गाड़ा गया, जिस क्रूस पे स्वयं सृष्टि को बनाने वाला परमेश्वर मानव की देह में आया। ही पुट ऑन फ्लैश एंड ब्लड, ही केम इन ह्यूमन बॉडी। यू नो दैट वॉज अ मिस्ट्री। बाइबल सेज इन द एपिसल ऑफ तिमथी, पॉल रोड टू तिमथी वेयर ही सेज ग्रेट इज द मिस्ट्री ऑफ गॉडलीनेस फॉर गॉड अपियर्ड इन फ्लैश। ग्रेट इज द मिस्ट्री ऑफ गॉडलीनेस। परमेश्वर का एक बड़ा गहरा भेद है कि परमेश्वर शरीर में प्रकट हुआ, ये भेद शैतान समझ नहीं पाया। हाउ गॉड टैबरनेकल्ड अमंग अस, यूहन्ना 1:14 में शब्द देहधारी हुआ। हालेलुया, परमेश्वर का अद्भुत शब्द, हालेलुया। भाई और बहनों, वो शब्द जिसने सृष्टि को रचा, हालेलुया, वो शब्द जिसने ब्रह्मांडों को उत्पन्न किया, परमेश्वर का वो जीवित शब्द मानव बन के आया, हालेलुया। और प्रेरित पौलुस तिमोथियस को लिखता है दिस वॉज द मिस्ट्री ऑफ गॉडलीनेस, हालेलुया। बाइबल में 7 मिस्ट्रीज हैं, किसी समय हम मिस्ट्रीज के ऊपर मनन करेंगे, ऑल 7 मिस्ट्रीज। हालेलुया। तो क्या खुदावंत का कलाम बताता है? खुदावंत का कलाम बताता है कि ये मिस्ट्री को शैतान समझ नहीं पाया। हाउ वुड गॉड पुट ऑन फ्लैश एंड ब्लड एंड हाउ वुड गॉड कम डाउन ऑन द अर्थ इन ए ह्यूमन बॉडी। कैसे परमेश्वर मनुष्य की देह में पृथ्वी के ऊपर आएगा? हालेलुया, थैंक यू जीसस, धन्यवाद यीशु मसीह आपका, हालेलुया। यूहन्ना 1:1 बहुत अद्भुत वचन है। यूहन्ना 1:1 में क्या लिखा? यूहन्ना 1:1 उत्पत्ति 1:1 से जुड़ता है। यूहन्ना 1:1 में लिखा है इन द बिगिनिंग वॉज द वर्ड एंड द वर्ड वॉज विद गॉड एंड द वर्ड वॉज गॉड। आदि में शब्द था, शब्द परमेश्वर के संग था, शब्द परमेश्वर था, हालेलुया। ग्रीक वर्ड है एन ए आर के काइलोगो, ग्रीक फ्रेज है एन ए आर के काइलोगो। इन द बिगिनिंग वॉज द वर्ड एंड इन द बिगिनिंग वॉज द वर्ड लोगो, लोगोस, एन ए आर के काइलोगो, दैट्स द ग्रीक फ्रेज। इन द बिगिनिंग वॉज द वर्ड एन ए आर के कई लोगो एंड द सेम लोगोस बिकेम सराक्स। सराक्स का मतलब होता है दे, शरीर। वही शब्द देहधार के पृथ्वी के ऊपर आया। इस ब्रह्मांड को पाप के डंक से छुटकारा देने के लिए यीशु मसीह के आने से मनुष्य जाति के पाप धोए गए, मनुष्य जाति के लिए मोक्ष का मार्ग खुला। यीशु मसीह की कुर्बानी के द्वारा, यीशु मसीह के लहू के द्वारा ये सृष्टि के ऊपर से श्राप तोड़ा गया। पेड़ पौधों पे, पक्षियों पे, चौपायों पे, जलचरों पे, जानवरों पे, रेंगने वाले जानवरों पे जो श्राप था वो भी यीशु मसीह के कुर्बानी ने, बलिदान ने तोड़ा।
पेड़ पौधों के ऊपर, नदियों नालों के ऊपर, पहाड़ों पे जो सृष्टि पे श्राप था, वो भी यीशु मसीह की कुर्बानी ने तोड़ा। और आपको मालूम क्या, जो शैतान ने विद्रोह किया, इब्रानियों की पत्री 9 अध्याय पढ़िएगा ध्यान से, शैतान ने स्वर्ग में विद्रोह किया, उसने स्वर्गीय स्थानों को अपने विद्रोह से अपवित्र किया, यीशु मसीह ने अपने लहू से उन स्वर्गीय स्थानों को भी धोया। तो देखिए यीशु मसीह का लहू कितना पारलौकिक है, रेस्टोरेशन कर रहा है, सब चीज़ों को अपनी जगह मुकम्मल कर रहा है यीशु मसीह का लहू। तो यीशु मसीह खुद सिखाते हैं प्रार्थना के सर्वोच्च पहलू क्या हैं। प्रार्थना में लोग समझते हैं दे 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 दे, मुझे ये दे दे ये दे दे, मंग पत्र है। लेकिन प्रार्थना शुरू होती है पिता तेरा नाम पवित्र माना जाए, पिता का नाम आपके जीवन में सर्वोपरि हो, पवित्र हो, अति पवित्र हो, सेट अपार्ट हो, पहला एलिमेंट ये है। दूसरा है कि उसकी मर्जी पूरी हो। इसके बाद है गिव अस आवर डेली ब्रेड, हमारी आज की रोटी हमें दे। तीसरे पायदान पे है, पहले पायदान पे उसका नाम, दूसरे पायदान पे उसकी इच्छा, परमेश्वर की इच्छा पूरी हो, ये मसीह ने हमें सिखाया है 10 वचन में। ये हमने प्रार्थना करनी है डेली, परमेश्वर तेरी इच्छा पूरी हो। दूसरी बात परमेश्वर की इच्छा की क्या है, यूहन्ना 4:34 में क्या कहते हैं प्रभु यीशु मसीह, जब चेले रोटी लेकर आते हैं, यीशु मसीह सामरी स्त्री से बात कर चुका है और सामरी स्त्री का जीवन बदल चुका है और वो अपना घड़ा छोड़ के शहर में चली गई, पहले लाज की वजह से लोगों को देखना नहीं चाहती थी और गुप्त में पाप में जीवन गुजारती थी, अब वही औरत लाज छोड़ के जगत में जा रही है, अब उसे शर्मिंदगी नहीं है, वो जगत में जाके लोगों को बता रही है यीशु मसीह कौन है, मुझे मसीहा मिल गया है, वो सामरियों में गवाही दे रही जाके। तो चेले लौट के आते हैं, 4:34 में देखे क्या कहते हैं चेले, 33 वचन में, देयरफोर सेड द डिसाइपल्स वन टू अनदर, हैथ एनीवन ब्रॉट हिम ऑट टू ईट। चेले खाना लेकर आए हैं और यीशु मसीह क्या कहता है, आई हैव मीट टू ईट दैट यू नो नॉट, 32 वचन में, मैंने वो खाना खाया जिसका तुम्हें ख्याल ही नहीं है, पता ही नहीं है। तो चेले बोलते किसने इसको खाना खिलाया, तो यीशु मसीह क्या कहते हैं 4:34 में, जीसस सेथ अनटू देम, माई मीट इज़ टू डू द विल ऑफ हिम दैट सेंट मी एंड टू फिनिश हिज वर्क। हालेलुया। भोजन क्या है, परमेश्वर की इच्छा। यीशु मसीह के लिए यीशु मसीह का खाना था परमेश्वर की इच्छा। जैसे आज आप कुछ लोगों ने उपवास रखा है, शाम को आपको खाना की भूख लगेगी, ऐसे यीशु मसीह को भूख लगती थी परमेश्वर की इच्छा को पूरा करने की। परमेश्वर की इच्छा को ढूंढो, मसीह भी परमेश्वर की इच्छा को ढूंढता था। तीसरी डिमेंशन है मसीह की इच्छा को ढूंढना अपने जीवन में। परमेश्वर की इच्छा कभी आपको सत्ता पे पड़ी नहीं मिलेगी, आप कहें कि ऊपरी पड़ी मिल गई आपको परमेश्वर की इच्छा, ऐसा कभी नहीं होगा। आपको आत्मा में जाके गहरे उतर के अपने जीवन के लिए परमेश्वर की इच्छा को ढूंढना पड़ेगा, प्रार्थना के द्वारा, वचन मनन के द्वारा, उपवासों के द्वारा, परमेश्वर की खोज करने के द्वारा, अपने जीवन में परमेश्वर की इच्छा को खोजें। पढ़ें यूहन्ना रचित सुसमाचार 5:30, यूहन्ना 5:30 देखिए प्रभु क्या कहता है, यूहन्ना 5:30 में, आई कैन ऑफ माई ओन सेल्फ डू नथिंग, एज आई हियर आई जज एंड माई जजमेंट इज जस्ट, बिकॉज आई सीक नॉट माई ओन विल बट द विल ऑफ द फादर विच हैथ सेंट मी। यीशु मसीह कहते हैं मैं अपनी इच्छा नहीं ढूंढ रहा, मैं पिता की इच्छा को सीख कर रहा हूँ। किसकी इच्छा को ढूंढता था यीशु मसीह, पिता की। अपनी मर्जी से यीशु मसीह जीता नहीं था, पिता की मर्जी में जीता था। परमेश्वर की इच्छा को परसू करना है, ढूंढना है, तलाशना है और परमेश्वर की इच्छा को समझना है। पढ़िए एक वचन, इफिसियों 5:17, इफिसियों की पत्री 5:17, परमेश्वर की इच्छा की समझ रखनी है। सुने क्या लिखा है इफिसियों 5:17, वेयरफॉर बी ई नॉट अनवाइज बट अंडरस्टैंडिंग दैट द विल ऑफ द लॉर्ड इज, व्हाट द विल ऑफ द लॉर्ड इज। प्रभु का दास इफिसियों 5:17 में कहता है इसलिए तुम बुद्धिमान बनो, बुद्धिमान, मूर्ख मत बनो, अज्ञानी मत बनो, बल्कि समझदार बनो ताकि तुम परमेश्वर की इच्छा को जानो। आपको स्वर्ग की बुद्धि चाहिए,
स्वर्ग की समझ चाहिए अपने जीवन में परमेश्वर की इच्छा को। प्रतिदिन परमेश्वर की इच्छा और हमारी इच्छा दोनों के बीच में युद्ध होता है, परमेश्वर की मर्जी या आपकी मर्जी, परमेश्वर की मर्जी या आपके शरीर की ख्वाहिश, परमेश्वर की मर्जी या शैतान की ख्वाहिश, परमेश्वर की मर्जी या संसार की लालसा। देयर इज़ अ वॉर दैट गोज एवरी डे, यू आर कन्फ्रंटेड विद दैट वॉर ईच डे, वेर यू हैव टू मेक अ चॉइस वेदर यू विल चूज द विल ऑफ योर फ्लैश और यू विल चूज द विल ऑफ द फादर, वेदर यू विल चूज द विल ऑफ द वर्ल्ड और द विल ऑफ द फादर, वेदर यू विल चूज द विल ऑफ द डेवल और द विल ऑफ द फादर। सो डेली यू हैव टू मेक अ डिलिबरेट चॉइस। परमेश्वर की इच्छा को जब तक आप समझेंगे नहीं तब तक आप सही चॉइस नहीं बना सकते। परमेश्वर की इच्छा को समझने के लिए राइट जजमेंट चाहिए, तब आप अपने जीवन में सही फैसले लेंगे और परमेश्वर की इच्छा को पूरा करेंगे। परमेश्वर की इच्छा को आपने दिल से करना है पूरा, बाहर बाहर से नहीं, दिखावे के लिए नहीं, दिल से परमेश्वर की इच्छा को पूरा करना है। इप्सियों की पत्री 6 अध्याय निकालिए, इफिशियंस चैप्टर नंबर 6 और उसका 5 वचन, इप्सियों 5:6-5, सर्वेंट्स बी ओबीडियंट टू देम दैट आर योर मास्टर्स अकॉर्डिंग टू द फ्लैश एंड फियर एंड ट्रेम्बलिंग इन सिंगलनेस ऑफ योर हार्ट एज अन टू क्राइस्ट। सिंगलनेस चाहिए आपके हार्ट की, ठीक है, एक तरफ आपका दिल लगना चाहिए, सिंगलनेस ऑफ हार्ट। और 6वां वचन पढ़ें, नॉट विद आई सर्विस एज मैन प्लीजर्स बट एज विद एज द सर्वेंट्स ऑफ क्राइस्ट डूइंग द विल ऑफ गॉड फ्रॉम हार्ट। इफिसियों 6:5-6:6, यू हैव टू डू द विल ऑफ द लॉर्ड फ्रॉम योर हार्ट। दिल से परमेश्वर की इच्छा को पूरा करना अपने जीवन में, और परमेश्वर की इच्छा को जीना है। परमेश्वर की इच्छा कोई बर्डनसम चीज नहीं है, कोई आपके ऊपर हैवी योक नहीं है। परमेश्वर की इच्छा डिलाइट है, परमेश्वर की इच्छा जॉय है, परमेश्वर की इच्छा आपके लिए एक खुशी से भरा कार्य है। इट इज़ द डिलाइट ऑफ योर हार्ट, यू चेरिश टू डू द विल ऑफ द फादर फ्रॉम योर हार्ट, यू लॉन्ग टू डू द विल ऑफ द फादर। हालेलुया। और आप परमेश्वर की इच्छा को जीते हो, ये रिलीजियस मोनोटोनस रट नहीं है, ये आपके लिए एक प्रिविलेज है, ये आपके लिए एक गहरा ऑनर है परमेश्वर की इच्छा को पूरा करना। 1 पतरस 2 अध्याय उसके 11 वचन में चलिए, 1 पतरस 2 अध्याय उसके 11 वचन से सुने, डियरली बिलवेड आई बिसीच यू एज स्ट्रेंजर्स एंड पिलग्रिम्स एब्सटेन फ्रॉम फ्लैशली लस्ट विच वॉर अगेंस्ट द सोल, हैविंग योर कन्वर्सेशन ऑनेस्ट अमंग द जेंटाइल्स वेयर एज दे स्पीक अगेंस्ट यू एज इवल डूअर्स दैट दे मे बाय योर गुड वर्क्स विच दे शैल बिहोल्ड ग्लोरिफाई गॉड इन द डेज ऑफ विजिटेशन। Submit yourself to every ordinance of man for the Lord's sake, whether it be to the king as supreme or unto the governors as unto them that are sent by him for the punishment of evil doer and for the praise of them that do well. For so is the will of God that with well doing he may put to silence the ignorance of foolish men. As free, hallelujah. पूरा 17 तक पढ़ें, हालेलुया। मैं इसका आगे पढ़ता हूं, एज फ्री नॉट यूजिंग योर लिबर्टी एज अ क्लोक ऑफ मेलिशियसनेस बट एज सर्वेंट्स ऑफ गॉड ऑनर ऑल मैन लव ब्रदरहुड फियर गॉड एंड ऑनर द किंग। हम परमेश्वर की इच्छा को जीते हैं, कौन सी डिमेंशन में, प्रेड पलूस यहां पे, जिस दुनिया में हम जी रहे हैं, जिस दुनिया में गवर्नमेंट हैं, अथॉरिटीज़ हैं, जिस दुनिया में एक दुनिया का सिस्टम है जिसके अधीन हम किए गए हैं, तो प्रेरित पुलुस कहता है उस दुनिया में परमेश्वर की इच्छा को जियो, उनके अधीन रह के, बलवा करके नहीं, उनके विरुद्ध में जाके नहीं, बल्कि अधीनगी से।
लिव आउट द विल ऑफ गॉड, कहाँ? इन द सेकुलर वर्ल्ड. यू हैव टू लिव आउट द विल ऑफ गॉड इन द सेकुलर वर्ल्ड. हालेलुया, थैंक यू जीसस. हालेलुया, थैंक यू जीसस. हालेलुया. सातवीं डिमेंशन विल ऑफ गॉड की, परमेश्वर की क्या इच्छा है? परमेश्वर की इच्छा है, पहला तिमोथियस 2:4 और दूसरा पत्रस 3:9. लिखिए, पहला तिमोथियस 2:4 और दूसरा पत्रस 3:9. यहाँ पे क्या लिखा है? यहाँ पे लिखा है परमेश्वर की ये इच्छा है कि कोई भी इंसान पाप में ना मरे. परमेश्वर की ये इच्छा है हर एक व्यक्ति तक सुसमाचार पहुँचे, हर एक व्यक्ति को अवसर मिले ये जानने का कि मनुष्य के पापों को उठा के यीशु मसीह क्रूस पे चढ़ गया है, कि परमेश्वर अब इंसानों से सुलह चाहता है, रिकन्सिलिएशन चाहता है. वो लोगों का मेल मिलाप कर रहा है यीशु मसीह के लहू के द्वारा. मनुष्य जो पाप के कारण परमेश्वर से दूर था, वो क्रूस के लहू के द्वारा परमेश्वर के निकट लाया गया है. अब परमेश्वर अपना हाथ बढ़ा के लोगों को छू रहा है और अपने राज्य में निमंत्रण दे रहा है, सभी बचाए जाएं. पहला तिमोथियस 2:4, दूसरा पत्रस 3:9, यह परमेश्वर की इच्छा है. और परमेश्वर की अद्भुत इच्छा क्या है भाइयों और बहनों? रोमियो की पत्री, जिसपे मैंने आपको कई बार वचन दिया, रोमियो की पत्री उसका 12 अध्याय, उसका पहला दूसरा वचन, प्रेरित पौलुस कहता है बी ई नॉट कन्फॉर्म्ड एनी लॉन्गर टू द पैटर्न ऑफ द वर्ल्ड. प्रेरित पौलुस बता रहा है संसार के जैसे ना बनो. ओरिजिनल जो ग्रीक टेक्स्ट है उसमें लिखा डू नॉट बी मोल्डेड अकॉर्डिंग टू द मोल्ड ऑफ द वर्ल्ड. आप जानना चाहते हैं, जैसे ईंट बनाई जाती है ना, ईंटा, तो मिट्टी को गूंदता है व्यक्ति, और एक लोहे का खांचा होता है, उसके अंदर गूंद के मिट्टी को डाल दिया जाता है, फिर ऊपर से एक वो मार्का होता है ना, जो कंपनी का, ईंट बनाने वाली कंपनी का मार्का, वो एक सील सी मारी जाती है, वो निशान लग जाता है उसके अंदर, फिर वो धूप में रखी जाती है, फिर वो ईंट धूप से सूख के बाहर निकलती है, फिर उस ईंट को खांचे में से निकाला जाता है. कब निकाला जाता है उस मोल्ड में से? जब ईंट ने स्वरूप ले लिया है, जब ईंट का वजूद बन गया, उसकी साइडें बन गई हैं, चारों साइडें तैयार हो गई, टॉप एंड बॉटम तैयार हो गया, तो वो निकाली जाती है और फिर उसे आग की भट्टी में रखा जाता है. तो ये जो मोल्ड है ना, मोल्ड जो ईंट को मोल्ड कर रहा है, प्रेरित पौलुस बता रहा है ऐसे ही शैतान तुम्हें मोल्ड कर रहा है, ये दुनिया का कल्चर तुम्हें मोल्ड कर रहा है, ये दुनिया के कस्टम तुम्हें मोल्ड कर रहे हैं, ये दुनिया के रीति रिवाज तुम्हें मोल्ड कर रहे हैं, ये दुनिया की परंपराएं तुम्हें मोल्ड कर रही हैं, ये दुनिया की वैल्यू सिस्टम तुम्हें मोल्ड कर रहा है, ये दुनिया का एजुकेशनल सिस्टम तुम्हें मोल्ड कर रहा है, ये दुनिया का मॉनेटरी सिस्टम तुम्हें मोल्ड कर रहा है, ये दुनिया का पॉलिटिकल सिस्टम तुम्हें मोल्ड कर रहा है, उसमें तुम्हें डालना चाहती है. प्रभु का दास कहता है दुनिया के मोल्ड में मत जाओ, तुम्हें यीशु मसीह ने अपने लहू से खरीदा है, अपने खून का दाम देके अपने लिए अलग किया है, तुम्हारा स्वभाव मसीह के जैसा हो. तुम्हें मोल्ड करेगा यहोवा का कलाम, जैसे ये दुनिया तुम्हें मोल्ड करती है. प्रेरित पौलुस कहता है डू नॉट बी कन्फॉर्म्ड. कन्फॉर्म्ड का मतलब जैसे खरबूजे को देख के खरबूजा रंग पकड़ता है. मैं देखता हूँ मसीह लोग बहुत सारे विदेशों में, मैंने इंग्लैंड में, कैनेडा में, US में, यूरोप के कई कंट्रीज में देखे, खास करके पाकिस्तानी क्रिश्चियन, जब शादी आती है ना उनकी, तो वो सारे रीति रिवाज, सारी परंपराएं, सारे रसम जैसे अन्य जाति के लोग मनाते हैं वैसे ही मनाते हैं, बिल्कुल वैसे. पता नहीं लगता कि एक मसीह की शादी है या एक अन्य जाति की शादी है, बल्कि अन्य जाति के लोगों से भी दबा के वो काम करते हैं, सारे रीति रिवाज मनाते हैं, खास करके पाकिस्तानी क्रिश्चियन, सुन लो कान खोल के, और इंडियन भी वैसा करते हैं. और फिर वही बॉलीवुड का म्यूजिक लगा के ना, गंदे फिल्मी गाने उस पर डांस करते हैं. ये है लोगों की क्रिश्चियनिटी, सुन रहे हो आप? और उर्दू के बड़े बड़े हैवी वर्ड बोलने से कुछ नहीं होगा. कादरे मुतलक खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं तू जो कायनात का बनाने, इनसे कुछ नहीं होगा हैवी हैवी उर्दू की टर्मिनोलॉजी से. आप दुनिया के मोल्ड के अंदर मोल्ड हुए, आपने ये वैल्यूज ली कहाँ से हैं? बाइबल में मुझे दिखाएं कहाँ पे हैं ये.
ये आपने सेकुलर दुनिया से ली हैं। जब मेरे को एक बंदा कह रहा, ब्रदर मैं ना अगले महीने बपतिस्मा लूँगा, मैंने बोला कल हो रहे हैं, कल क्यों नहीं? नहीं नहीं, अभी आपको पता बेटे की शादी है, थोड़ा पीना पड़ता है। ऐसे हैं क्रिश्चियन लोग। समीना अशरफ जी बिल्कुल एग्री कर रही मेरे साथ, ये बिल्कुल ट्रू है। मैंने खुद देखा पाकिस्तानी लोगों में, वो उर्दू बड़ी गहरी गहरी बोलते हैं और ऐसा दिखाते हैं जैसे बहुत ही खुदावंद के मुश्ताक हैं, तालिब हैं, लेकिन तब उनका हूँ। हमारे तो पुरखे यही काम करते थे, मैं उनमें से निकला हूँ। जब मेरी शादी हुई, मेरे इलाके में किसी को पता नहीं था मेरी शादी है। मैं बंदगी करके आया, रात को मैंने प्रार्थना की, सो गया, सुबह उठा मैं, नहाया और मैंने साधारण से कपड़े पहने, लेकिन मैंने अपना टक्स रख लिया पैक करके, और एक गाड़ी में मेरी फैमिली सवार हुई, साधारण गाड़ी में हम चले गए। और वहाँ पे एक बड़े पैलेस में मेरे ससुराल वालों ने शादी ऑर्गेनाइज़ की थी, क्योंकि उनके बहुत सारे रिलेटिव आना चाहते थे और हम भी चाहते थे कि लोगों तक सुसमाचार पहुँचे। और भाई और बहनों, मैंने लगभग 90 से ज़्यादा सेवकों को बुलाया था, मोर देन 90, और वो आए, और प्रभु के दास आए, दिल्ली से भी आए, गाने वाले आए, बहुत से सेवक इकट्ठे हुए, और पूरे 3 घंटे वर्शिप चली मेरी शादी में, 3 घंटे। और 400 से ज़्यादा लोग होंगे मेरे वाइफ की साइड के जो प्रभु को बिल्कुल नहीं जानते थे, लेकिन हमने आराधना की, गीत गाए, भजन गाए, प्रस्तिश की, पूरे 3 कन्वेंशन की तरह शादी हुई। और कोई सेहरा नहीं डाला, कोई हाथों को वो बुटना नहीं लगाया, लाल रंग की मेहंदी नहीं लगाई, कोई हार नहीं डाले मैंने नोटों के, कोई तलवार नहीं पकड़ी। इधर शादी करने जा रहा हूँ मैं, कौन सा लड़ाई के मैदान में जा रहा हूँ? कोई ऐसा काम नहीं किया। शादी हुई, गाड़ी में बैठे अपने घर आए, कोई बाजे नहीं बजे, कोई ढोल ढमक्का नहीं किया हमने, बल्कि वो सब पैसा, मैं देखिए मेरी शादी में वो 90 के करीब पास्टर थे, मैं एक एक को 1,000 रुपया दिया सब पास्टरों को, 1,00,000 रुपया था, मैंने सारा ही लगभग बांट दिया। किसी पास्टर ने मेरे को नहीं ब्लेस किया, जैसे होता ना शगन जी फलाना जी टिमका, कुछ नहीं। मैंने कहा प्रभु तेरा धन्यवाद, क्योंकि ये शगन वगन ये सब अन्य जाति की रस्में हैं, तूने इससे हमें छुटकारा दिया। प्रेत पलूस कहता है आई कंसिडर ऑल दोज थिंग्स बट डंग। समझते हैं, वेस्ट होता ना जो बॉडी में से निकलता है, वो वेस्ट है, पुरानी चीज़ें, वो परंपराएं, रीति रिवाज जो प्रभु के कलाम से मेल नहीं खाते हैं, वो आपके जीवन से दूर होने चाहिए, ताकि लगे आप प्रभु के लोग हो भाई। हैं, आपको प्रभु ने जगत से न्यारा किया। आपको मालूम क्या अद्भुत बात हुई? वहाँ पे गेट पे एक बहुत बड़ा बंदा खड़ा था, सरदार, बड़े ज़बरदस्त कपड़े पहन के, गेट कीपर था। तो जब मेरी शादी हुई, मैं अंदर जब गया तो साधारण कपड़े पहन के गया, टक्स मैंने ले लिया था। वहीं पे एक रूम में हम तैयार हुए, 1 घंटा मैंने प्रार्थना की वहीं जाके, और तैयार होकर शादी में गए। तब शादी वालों ने, लड़की की साइड के लोग 99% मुझे नहीं जानते थे, सब अन्य जाति के थे, किसी ने नहीं पहचाना। मैं तैयार हुआ, 1 घंटा कमरे में रहे, प्रार्थना किया, थोड़ा रेस्ट किया, उसके बाद शादी में गए, शादी हुई, शादी करके मैं चला गया। आराधना वर्शिप 3-3.5 घंटे चली। उसके बाद जब हम निकले तो गेट कीपर जो था सरदार बंदा, वो कहता मेरी लाइफ में पहली बार हुआ है कि जब कोई दूल्हा अंदर घुसता है, हम अंदर घुसते ही शगन लेते हैं, पैसे लेते हैं, आप किस समय आए हमें पता ही नहीं लगा, क्योंकि भाई और बहनों मैंने वो कोई काम किया ही नहीं जो अन्य जाति के लोग करते हैं। मैं केवल सिखाता नहीं हूँ बातें, मैंने अपने जीवन में ये किया ऐसा, ताकि लोगों को शिक्षा मिले। लोग कितना फजूल खर्ची करते हैं, प्रभु के लिए बोलो, बोने के लिए कुछ नहीं करेंगे, ब्याह शादी ऐसे कामों पे 1,000,000 रुपया, फिर उनको उधार भी मिल जाता है, सब कुछ करते हैं। हालेलुया। तो वचन में क्या लिखा है? वचन में, वचन के अनुसार, हालेलुया। ये दुनिया आपको मोल्ड करना चाहती है, रोमियो की पत्री 12 अध्याय, अपने जैसा बनाना चाहती है। A.W. टॉजर एक बहुत ज़बरदस्त खुदा के बंदे हैं, वो अपनी पुस्तक में लिखते हैं, वो कहते हैं आई सॉ द चर्च एंड द चर्च लुक्ड लाइक द वर्ल्ड एंड आई लुक्ड एट द वर्ल्ड एंड द वर्ल्ड लुक्ड लाइक द चर्च। वो कहते हैं मैंने कलीसिया को देखा, कलीसिया के अंदर दुनिया है, और दुनिया कौन सी है और कलीसिया कौन सी, मुझे कोई फ़र्क नहीं पता लगा।
आपको ये प्रचार किया गया 19th century में अमेरिकन प्रीचर्स ने, सबसे बड़ी हेरेटिकल गॉस्पल जो आई, तलीम आई, आपको मालूम कौन सी तलीम थी? वो तलीम थी कल्चरली रेलेवेंट गॉस्पल, कि सुसमाचार को कल्चरली रेलेवेंट करो, और सीकर सेंसिटिव चर्च, ऐसी कलीसिया बनाओ जहाँ पे लोगों को ठोकर ना लगे, आप लोगों के कल्चर के अनुसार कलाम दो, आपको रिपेंट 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 वाला प्रचार नहीं करना है, जजमेंट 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 नहीं, लोगों को वो डर जाएंगे, आपको लोगों को पाप के विषय में नहीं बताना, पाप मत बोलो, देयर इज नथिंग सच एज सिन, द एरर ऑफ फेटल ह्यूमन माइंड, ये बोलते एरर ऑफ फेटल ह्यूमन माइंड, ये बताओ लोगों को, आप लोगों को गुड गुड बातें बताओ, टेल देम गॉड लव्स देम, टेल देम गॉड केयर्स फॉर देम, टेल देम दे टर्न टू द लॉर्ड, ही विल ब्लेस देम एंड प्रॉस्पर देम फाइनेंशियली, ये गॉस्पल दी अमेरिका ने। कल्चरली रेलेवेंट गॉस्पल को करने के लिए उन्होंने क्या किया, उन्होंने गॉस्पल को वॉटर डाउन कर दिया, परमेश्वर की पवित्रताई पे प्रचार नहीं किया प्रचारकों ने। आपको मालूम जोनाथन एडवर्ड नाम के खुदा के अजीम बंदे, 17th century के खुदावंद के अद्भुत दास, वो प्रीच करते थे सिनर्स आर इन द हैंड्स ऑफ एन एंग्री गॉड, अब नहीं करते, अब तो करते हैं सिनर्स आर इन द हैंड ऑफ अ बेनेवोलेंट गॉड, वो उसको बोलो प्रोफेसाय पापा, वो प्रोफेसी करने वाला आपके ऊपर, बरकतें देने वाला है, ये गॉस्पल प्रीच कर रहे हैं पंजाब में भी इंडिया में भी, फॉल्स गॉस्पल। प्रेरित पौलुस कहता है हे गलतियो हु बिविच्ड यू सो क्विकली यू टर्न्ड अवे फ्रॉम द ट्रू गॉस्पल एंड यू हैव बिलीव्ड अनदर गॉस्पल अनदर जीसस एंड दिस इज अनदर स्पिरिट दिस इज नॉट द जीसस वी प्रीच्ड दिस इज नॉट द गॉस्पल दैट वी प्रेजेंटेड एंड दिस इज नॉट द स्पिरिट दैट यू रिसीव्ड व्हेन वी प्रीच द गॉस्पल टू यू। सुन रहे हैं आप, कल्चरली रेलेवेंट बनाने के लिए गॉस्पल का मुखड़ा बिगाड़ दिया, गॉस्पल को बहुत माइल्ड और डाइल्यूट कर दिया। फिर अमेरिकन प्रीचरों ने 1950 1960 70 में क्या किया, उन्होंने पॉजिटिव थिंकिंग प्रीच करनी शुरू की। नॉर्मन विंसेंट पेल नाम का एक बड़ा मशहूर बंदा जिसकी किताबें आप पढ़ते हो, वो 33 डिग्री फ्री मेसनरी था, फ्री मेसनरी प्रीचर थे अमेरिका में बहुत, जो लूसीफेरियन एजेंडा प्रीच करते थे, लोग उन्हें पकड़ नहीं पाए क्योंकि लोगों को समझ नहीं कलाम की गहराई में नहीं जाते। आपको मालूम नॉर्मन विंसेंट पेल का डिसाइपल कौन था, फेमस अमेरिकन प्रीचर रॉबर्ट शुलर जिसने क्रिस्टल कैथीड्रल कैलिफोर्निया में बनाया, मैंने देखा वो ब्यूटीफुल मेसमराइजिंग बिल्डिंग, मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ डॉलर से बनी वो बिल्डिंग, और बड़ी दुनिया उसका रेडियो शो सुनती थी बहुत जी, हजारों की लोग में, आज क्या है वो बिक गई भाई और बहनों, उसको रोमन कैथोलिक चर्च ने खरीद लिया, उसके एक हिस्से को मुस्लिम लोगों ने खरीदा है। आपको मालूम वो रॉबर्ट शुलर, ये लोग प्रीच क्या करते थे, पॉजिटिव थिंकिंग, यू लुक इनटू द मिरर, स्पीक टू योरसेल्फ, व्हाट एन ऑसम क्रिएशन ऑफ गॉड यू आर, गॉड लव्स यू, लुक इनटू द मिरर, से टू योरसेल्फ, दिस इज गोइंग टू बी अ ग्रेट डे, गॉड इज गोइंग टू पोर आउट हिज ब्लेसिंग, गॉड इज गोइंग टू ब्लेस यू टुडे इज गोइंग टू बी अ ग्रेट डे, ब्लेसिंग्स आर फ्लोइंग फ्रॉम गॉड, आई एम क्रिएटेड बाय द लव ऑफ गॉड, गॉड कीप्स हिज आईज ऑन मी, गॉड चेरिशेज मी अबव एनी अदर, ऐसी सूडो गॉस्पल प्रीच करते हैं। और क्या कहते हैं, आप देखो जिस चीज़ को, वो कौन सी कार है, ऑस्टन मार्टन है या रॉयल रोल्स है या मर्सिडीज़ है, फरारी है, उसकी पिक्चर लगाइए, उसको अपनी तरफ खींचने की कोशिश करो विश्वास से, वो आपकी तरफ आ रही है, बिल्डिंग आपकी तरफ आ रही है, और आपकी तरफ प्रॉस्पेरिटी आ रही है, उसे खींचें, ये है लॉ ऑफ अट्रैक्शन जो ये लोग सिखाते थे, मेटाफिजिकल साइंस सिखाते हैं, पॉजिटिव थिंकिंग के प्रिंसिपल से, ये दुनियावी हैं, ये शैतान के हैं, ये ह्यूमन साइकोलॉजी सिखाते हैं, ये बड़े बड़े फेमस टीवी प्रीचर अमेरिका के, दे आर टीचिंग ह्यूमन साइकोलॉजी, और आप उसको निगलते जा रहे हो, यू आर गल्पिंग एवरीथिंग डाउन, क्योंकि आपको मालूम ही नहीं है कि परमेश्वर की इच्छा क्या है, परमेश्वर का सच्चा कलाम है क्या, क्योंकि आपको सिखाया नहीं गया, सिखाने वाले उस्ताद नहीं, सिखाने वाले खुदावंद के सच्चे पवित्र बर्तन नहीं, खुदावंद के सिखाने वाले ऐसे सच्चे खादम नहीं हैं जो खुदावंद के सच्चे कलाम को सिखाएं लोगों को।
इसलिए लोगों को सच्चाई का मालूम नहीं है, ज्ञान नहीं है, समझते हैं आप। उनको पता नहीं है कि ये पॉजिटिव थिंकिंग पढ़ा रहा है बंदा, ये लॉ ऑफ अट्रैक्शन पढ़ा रहा है, ये क्वांटम फिजिक्स की बातें दे रहा है, मेटाफिजिकल साइंस पढ़ा रहा है, ये मोटिवेशन दे रहा है मुझे, मोटिवेशनल। प्यूज़ के अंदर पापी लोग बैठे हैं, उनको मोटिवेट कर रहे हैं। आपको मालूम आपका कोई बेटर यू नहीं है, देर इज नो बेटर यू, लिसन टू मी, यू आर डेड एंड सेन एंड यू हैव टू बी रेजरेक्टेड। आपको मुर्दों में से जिंदा होने की आवश्यकता है, कोई बेटर यू नहीं है आपका। परमेश्वर पापियों को सुधारता नहीं है, परमेश्वर पापियों को मारता और फिर जिंदा करता है, ये है बाइबल। पहले मरना पड़ेगा मसीह के संग, फिर वो जिंदा करता है दोबारा। पापियों को सुधारता नहीं है बाइबल, पापियों को सुधारने का पैगाम नहीं देती बाइबल, कहती है पापी को मर के फिर जिंदा होना पड़ेगा मसीह में। वो मुर्दों में से जिंदा करता है, मुर्दों में से जिंदा करना है मसीहत, क्रिश्चियनिटी है मुर्दों में से जिंदा करना। क्रिश्चियनिटी बेटर बनाना नहीं है लोगों को, समझ रहे हैं। मर के मुर्दों में से जिंदा करता है कौन? खुदावंद यीशु मसीह। हालेलुया, थैंक यू जीसस। अब देख लीजिए आप, रॉबर्ट शुलर जो था, उसने ग्रैंड मुफ्ती जो था ना मुस्लिम लोगों का सीरिया का, उसको अपनी चर्च में बुलाया था, और उसने रॉबर्ट शुलर की चर्च क्रिस्टल कैथीड्रल में खड़े होकर इस्लाम का और क्रिश्चियनिटी का एक्यूमेनिकल प्रचार किया था। इक्को ही है जी, अल्लाह भी इक्को ही है थे। अरे भैया, यहोवा अल्लाह यहोवा नहीं है, यहोवा इज़ अ होली गॉड, द क्रिएटर ऑफ द यूनिवर्स। ये है क्रिस्लाम, समझ रहे, जो ऑस्ट्रेलिया में हिल सॉन्ग चर्च वाला ब्रायन ह्यूस्टन प्रीच करता है। मुझे आज से 8 साल पहले प्रभु ने बताया ये एंटी क्राइस्ट की स्पिरिट इनमें काम कर रही है। हिल सॉन्ग के गाने कल्टिक गाने हैं, मालूम आपको। एक समय होता है जब परमेश्वर बरकत देता है, यूज़ करता है, जब वो चीज़ बाद में कल्ट बन जाती है तो यहोवा करूँ उन्हें छोड़ देता है। ब्रायन ह्यूस्टन और रिक वॉरन एक ही एजेंडा प्रीच कर रहे हैं, न्यू वर्ल्ड ऑर्डर का। वो क्रिश्चियनिटी और इस्लाम को इकट्ठा कर रहे हैं, चर्च के अंदर पॉलिटिक्स, चर्च के अंदर सब चीज़ों को ब्लेंड करके पेश किया जा रहा है। आपको मालूम रॉबर्ट शुलर ने क्या कहा था, जब ग्रैंड मुफ्ती जो सीरिया का है वो उसकी चर्च में आके प्रीच किया, तो उसने बोला कि अगर मेरे ग्रैंड चिल्ड्रन मुस्लिम बनते हैं तो मुझे इतराज़ नहीं है कोई। नो वंडर उसकी चर्च रोमन कैथलिक लोगों ने ख़रीद ली, ख़त्म हो गया वो काम, और दूसरी बिल्डिंग जो है मुस्लिम लोगों ने ख़रीदी है। ब्रिटेन में यही हो रहा है, सब पुरानी चर्चेज जो वेस्लियन इरा की थी, जॉन वेस्ली, चार्ल्स वेस्ली इरा की, वो मदरसे बन रहे हैं, मॉस्क बन रहे हैं इंग्लैंड में, या वेलकम सेंटर बन रहे हैं। ख़त्म हो रही है क्रिश्चियनिटी। पोप जब आया लॉस एंजलस में, रॉबर्ट शुलर ने मालूम आपको क्या कहा, रॉबर्ट शुलर की स्टेटमेंट आप देख सकते हैं। रॉबर्ट शुलर ने कहा द होली फादर इज गोइंग टू शो अस द वे टू द फादर, दैट इज व्हाट दीज पीपल बिलीव। आपको मालूम उसकी चर्च, उसकी मिनिस्ट्री 58 मिलियन डेट में गई, 58 मिलियन यूएस डॉलर का डेट। और पॉला वाइट की चर्च है ना, चर्च विदाउट वॉल, 13 मिलियन डॉलर का डेट है उसके ऊपर। टॉड बेंटली बैम गाय बैम बैम बैम, जो दो बार पाप में गिरा, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर औरतों के संग हुए उसके, उसको रेस्टोर किसने किया, रिक जॉइनर ने और बिल जॉनसन और चक पियर्स, ये बड़े बड़े नाम हैं। इन लोगों ने शुरू किया था एपोस्टोलिक रेफॉर्मेशन, NAR, न्यू एपोस्टोलिक रेफॉर्मेशन। अमेरिका से कई फॉल्स झंडे खड़े किए गए, रिवाइवल आया तो नहीं खुदा की ओर से, लेकिन लोगों ने नीचे मैन्युफैक्चर किया। इन लोगों ने डॉक्ट्रिन दी डोमिनियन थियोलॉजी, फॉल्स डॉक्ट्रिन थी। करेबियन आइलैंड में एक पास्टर प्रीच कर रहा था और मैंने उसको बताया दिस इज़ अ फॉल्स डॉक्ट्रिन 8 years back। डोमिनियन थियोलॉजी यहीं से निकली, कैलिफोर्निया से। क्या सिखाती है कि कलीसिया पूरी दुनिया को डोमिनेट करेगी। 7 माउंटेन्स वो बताते हैं, कौन कौन से माउंटेन, पॉलिटिक्स एक माउंटेन है, रिलीजन एक माउंटेन है, इकॉनमी एक माउंटेन है,
एजुकेशन एक माउंटेन है, बिजनेस वर्ल्ड एक माउंटेन है, जर्नलिज्म मास मीडिया एक माउंटेन है, ये जितने 7 माउंटेन हैं इनके ऊपर हम राज करेंगे मसीह के आने से पहले। डोमिनियन थियोलॉजी ये सिखाती है, लेकिन बाइबल तो कहीं भी नहीं बताती है। मूसा की पुस्तकें पढ़िए, नबियों की किताबें पढ़ लीजिए, ओल्ड टेस्टामेंट न्यू टेस्टामेंट पढ़िए, कहाँ सिखाया जा रहा है कि हम लोग रेन एंड रूल करेंगे मसीह की आमद से पहले। लेकिन ये डॉक्ट्रिन है, आप चेक कर सकते हैं जो मैं बोल रहा हूँ, गूगल सर्च कर ले न्यू एपोस्टोलिक रेफॉर्मेशन की क्या थियोलॉजी है, डोमिनियन थियोलॉजी। फॉल्स थियोलॉजीज हैं ये सब, ये खुदा के कलाम से मेल नहीं खाती, क्योंकि ये लोगों के नाम बड़े बड़े हैं ना पास्टर जिनके मैं नाम ले रहा हूँ, इसलिए आप बड़े आदर की नज़र से उन्हें देखते हो। यीशु मसीह कहता है दरख्त को पहचानो उसके फल से, उसकी शिक्षा उसकी डॉक्ट्रिन को देखो भाई और बहनों, हालेलुया। और अपना जीवन बचाइए, अपना जीवन बचाइए, हालेलुया। तो परमेश्वर की मर्जी की मैं आपको डायमेंशंस बता रहा हूँ कि दुनिया के जैसा नहीं बनना हमने, बल्कि क्या करना है, अपनी देह को, मैंने आपको कई बार बताया, अपनी बॉडी को ऑल्टर पे देना है। ये बॉडी एक इंस्ट्रूमेंट है, आर्क ऑफ द कवनेंट इसमें एस्टाब्लिश की जाती है, ये टेंपल ऑफ द मोस्ट हाई गॉड है, हालेलुया। तो भाई और बहनों इसे यहोवा की जगवेदी पे चढ़ाएं, जीविता मन भावता और पवित्र बलिदान करके। कुंजी आपकी बॉडी में है, आपकी फिजिकल बॉडी की प्योरिटी, आपकी बॉडी की शुद्धता और आपकी सोल की प्योरिटी, माइंड की प्योरिटी, माइंड विल इमोशन, विचारों की शुद्धता पवित्रता ही। इसके द्वारा आप परमेश्वर की स्पिरिचुअल सेवा करोगे, लिखा है वहाँ पे, पढ़ लीजिए रोमन्स 12 वर्सेस 1, 2 और 3, वहाँ पे पलूस कहता है ये है तुम्हारी स्पिरिचुअल सर्विस। आप सेवा करना चाहते हो ना परमेश्वर की आत्मिक, तो आत्मिक सेवा शुरू होती है देह से, अपनी देह को पवित्र जीविता मन भावता बलिदान करके चढ़ाओ रोज जगवेदी पे। और इस देह को शरीर की वासना, शरीर के काम, शरीर की अभिलाषा के लिए नहीं इस्तेमाल करना। अब अंधेरे के वस्त्र उतार के ज्योति के वस्त्र पहनो और पवित्रताई और धार्मिकता में चलो। स्ट्रेट गेट से प्रवेश करके तंग मार्ग पे चलते जाओ, क्रूस उठाओ और अपने आप का इनकार करो, और प्रतिदिन प्रभु के लिए जियो और संसार के जैसे ना बनो, तब परमेश्वर आप पे अपनी इच्छा प्रकट करेगा। और अपनी देह को पवित्रताई में रखो, पढ़ें 9th डिमेंशन, अपनी देह को पवित्रताई में एस्टाब्लिश करो। पहला थिस्सलुनीकियों 4 अध्याय पढ़िए, पहला थिस्सलुनीकियों उसका 4 अध्याय, हालेलुया। पहला थिस्सलुनीकियों 4 अध्याय 3-4 वचन सुने, बट दिस इज द विल ऑफ गॉड इवन योर सेंटिफिकेशन। क्या है परमेश्वर की मर्जी, कि आपका शरीर पवित्र रहे, आपकी सोल होली हो, आपके विचार, आपकी कल्पनाएं, आपकी इमेजिनेशन, आपकी भावना, आपकी डिजायर, आपके इरादे, आपकी जो सोल दुनिया में है, सोल जो मेंटल वर्ल्ड है आपका, वो पवित्र हो, और जो आपका फिजिकल वर्ल्ड है आपकी बॉडी, ये पवित्र हो। ये पिता की क्या है, मर्जी है। दिस इज द विल ऑफ गॉड। आप जानना चाहते हो परमेश्वर की मर्जी, तो पढ़ लो पहला तिमोथियस 4:3, ये है परमेश्वर की मर्जी, दैट ई शुड अब्सटेन फ्रॉम फर्निकेशन, जनाकारी से दूर रहो, लुचपुने के काम मत करो, औरतों मर्दों के गंदे लुचपुने के काम छोड़ो और अपने आप को पवित्र रखो, ये पिता की मर्जी है। That every one of you should know how to possess his vessel in sanctification and honor. ये जो आपकी देह है ना, ये बर्तन है, ये भांडा है, इस बर्तन को कैसे पवित्र रखना है आपको इसकी समझ चाहिए। हालेलुया। एक और वचन पढ़ लो, पहला कुरिंथियों 3:16-17, पहला कुरिंथियों उसका 3 अध्याय निकाल लीजिए, 16-17, पहला कुरिंथियों 3:16-17 सुने, नोइंग नॉट दैट यू आर द टेम्पल ऑफ गॉड, क्या तुम नहीं जानते कि तुम पवित्र आत्मा के मंदिर हो। किसे कह रहा है, आपकी बॉडी को,
आपकी बॉडी तंबू है पवित्र आत्मा का, भाइयों और बहनों, चर्च नहीं है पवित्र आत्मा का तंबू, वो बिल्डिंग नहीं है जिसे आप समझ रहे हो, आपकी बॉडी है। एंड दैट द स्पिरिट ऑफ गॉड ड्वेलेथ इन यू, कहाँ वास कर रहा है पवित्र आत्मा? आपकी बॉडी में। आप अजूसा स्ट्रीट जाते हो देखने के लिए, ब्रॉन्ज़विल असेंबली में जाते हो देखने के लिए पवित्र आत्मा? पवित्र आत्मा आपकी बॉडी में वास कर रहा है। कभी बात की आपने पवित्र आत्मा से अपने अंदर? कभी अपने आप को कहा मैं पवित्र आत्मा मंदिर हूँ? कभी अपनी बॉडी को देखा ऐसे एज अ टेम्पल ऑफ गॉड? कभी अपने हार्ट पे देखी आर्क ऑफ द कवनेंट? कभी अपने कभी अपनी सोल के अंदर देखा आपने वो सात चिराग जलते हुए? कभी अपनी सोल के अंदर देखी आपने ऑल्टर ऑफ द इंसेंस और धुआं उठता हुआ? आप हो परमेश्वर के मंदिर। यदि कोई इफ एनी मैन डिफाइल द टेम्पल ऑफ गॉड हिम शैल गॉड डिस्ट्रॉय, जो ये मंदिर है ना आपकी देह, अगर आप इसको डिस्ट्रॉय करोगे, डिफाइल करोगे, गंदा करोगे, हरामकारी करोगे, जनाकारी करोगे, लुचपुना करोगे, चोरी करोगे, गंदे गंदे शारीरिक काम करोगे, क्लब में जाओगे, डिस्कोथेक में जाओगे, पब्स में जाओगे, गंदी चीज़ों का सेवन करोगे, गंदे काम करोगे, ये टेम्पल को अगर आप डिफाइल करोगे, यहोवा आपका बैंड बजाएगा, लिखा है यहाँ पे। इफ एनी मैन डिफाइल द टेम्पल हिम शैल गॉड डिस्ट्रॉय, उसे मारेगा यहोवा। फॉर द टेम्पल ऑफ गॉड इज होली, विच टेम्पल ई आर, यहोवा की हैकल पवित्र है और आप हो यहोवा की हैकल। आपको मालूम बहुत से मसीह लोग बीमार क्यों होते हैं? क्योंकि वो परमेश्वर की टेम्पल को डिफाइल करते हैं, इसलिए सिकनेस आती है उनके ऊपर। ये जो मंदिर है, हैकल है, इसको उन्होंने पवित्र किया है, इसलिए यहोवा उनके विरुद्ध में है। ये यहोवा की टेम्पल है भाई, यहोवा का घर है। अगर आपके घर में आके मैं कचरा फेंकूंगा, मान लो आप ब्रिटेन में रहते हो, आपके घर में आके मैं कचरे का गार्बेज आपके आके लिविंग रूम में खिला रहा हूँ, तो आप क्या छोड़ोगे मुझे? हैं, रोज़ मैं ये काम, आपको मालूम मैंने इंडिया में देखी लड़ाइयाँ होती हैं लोगों की, नालियों से लड़ाइयाँ हो जाती हैं कि नाली के आगे गंद आ गया, किसी ने कचरा बाहर डाल दिया। तो ज़रा सोचो, आप जीवते परमेश्वर का मंदिर हो, वो अपने घर को कैसे गंदा होने देगा? आप अपने घर को नीट एंड टाइडी रखते हो कि नहीं? कितने यतन से अपने घर को सवारते हो लोगों को इम्प्रेस करने के लिए। तो भैया, परमेश्वर अपने टेम्पल को गंदा नहीं छोड़ेगा। सुन रहे हो मेरी बात? ये टेम्पल आप हो, प्रेरित पौलुस कह रहा है, जो इसको नाश करेगा उसका बैंड बजाएगा यहोवा। कई लोग अपने शरीर में पाप करते हैं और उसकी वजह से यहोवा उन्हें दंड देता है और वो रोगी होते हैं। फिर वो नबियों के पीछे भागते हैं, प्रोफेसर पापा, फिर वो तेल की शीशी खरीद लेते हैं 200-300 रुपए की, पानी की शीशी खरीद लेते हैं, जो तौबा करने का काम है ना वो नहीं करते, क्योंकि झूठे नबी इन लोगों को वरगलाते हैं, पुट्ठे राह पे डालते हैं। मैं सच्चा कलाम यहोवा का चिल्ला चिल्ला के सिखाता हूँ लोगों को, किसी को अच्छा लगे सुनो, नहीं अच्छा लगता आपकी मर्जी है, मौज करो। मैं तो यही सच्चा और जीवित कलाम बोलूँगा, जो यहोवा मुझसे कहेगा मैं वो बोलूँगा। हालेलुया। मैं सीकर सेंसिटिव गॉस्पल नहीं प्रीच करूँगा, वो नहीं लोगों को डिलीवर करूँगा जो लोगों को पसंद आता है, मैं वो डिलीवर करूँगा जो यहोवा कहता है। हालेलुया। पहला कुरिन्थियों 6 अध्याय में भी आइए, पहला कुरिन्थियों 6 अध्याय उसके 19 वचन से पढ़िए। देखिए फिर प्रेरित पौलुस ये बात कह रहा है, पहला कुरिन्थियों 6:19, वट नो ई नॉट दैट योर बॉडी इज द टेम्पल ऑफ द होली गोस्ट विच इज इन यू विच ई हैव ऑफ गॉड एंड ई आर नॉट हिज ओन। सवाल है यहाँ पे, साइन ऑफ इंटरोगेशन, क्या तुम नहीं जानते तुम पवित्र आत्मा का मंदिर हो, वो तुम्हारे अंदर वास करता है। 20 वचन पढ़े, फॉर ई आर बॉट विद द प्राइस, तुम्हें मोल लिया गया है, तुम्हारी बॉडी मोल खरीदी गई है, अब आपकी बॉडी के जितने ऑर्गन है ना सारे मोल लिए गए हैं। Therefore glorify God in your body, अपनी देह में। आपको मालूम परमेश्वर की महिमा कहाँ प्रकट होती है? आपकी देह में होती है, शरीर में, अपनी बॉडी में glorify करो, and in your spirit, और अपनी आत्मा में भी करो, which are God's। आपकी बॉडी भी खुदा की है, आपकी सोल भी परमेश्वर की है, और आपकी स्पिरिट भी परमेश्वर की है। हालेलुया। हालेलुया।
परमेश्वर की विल बता रहा हूँ आपको मैं, क्या है परमेश्वर की इच्छा। ये परमेश्वर की मर्जी की 10 रिक्वायरमेंट मैंने आपको दी हैं। अब 10th वचन देखें, यूहन्ना रचित सुसमाचार 15:10, यूहन्ना 15:10, यूहन्ना रचित सुसमाचार 15:7, John 15:7, सुने, हेयर इन माई फादर ग्लोरिफाइड दैट, नहीं सॉरी, सेवंथ वचन 15:7, यूहन्ना 15:7, इफ़ ई अबाइड इन मी, अगर तुम मुझ में बने रहो, एंड माई वर्ड्स अबाइड इन यू, और मेरा कलाम तुम में बना रहे, ई शैल आस्क वट ई विल एंड इट शैल बी डन अन टू यू। आप पूछेंगे विल वट यू विल, क्या मर्जी है, क्या इच्छा है, यू शैल आस्क एंड इट शैल बी डन। हालेलुया। नहीं, यूहन्ना 15:7 है, 7:15 नहीं है,